अस्सलाम वालेकुम, माय नेम फैसल चौधरी। आप देख रहे हैं कार मेंटेनेंस। आज का टॉपिक है कि हुंडई एक्सेंट 2012 मॉडल है। थोड़ी सी एक्सीडेंट गाड़ी है फ्रंट से, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे आपके सामने कि इसमें क्यों नहीं स्टार्ट हो रही, क्या प्रॉब्लम है, आपके सामने सॉल्व करेंगे। तो आपको इसके कंपोनेंट के बारे में बताएंगे, कहाँ से सप्लाई कहाँ को जा रही है। ये है मैनुअल गियर, यानी ऑटोमेटिक गियर नहीं है, मैनुअल गियर है। तो सबसे पहले जो दोस्त आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस कर लीजिएगा, ताकि नए नए नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। ठीक है, अभी क्या है, मैंने गाड़ी का स्विच कर दिया बंद। सबसे पहले हम सिक्योरिटी चेक करेंगे। गाड़ी की सिक्योरिटी क्लियर है। ये देखिए, चाबी की लाइट आ रही है, इसका मतलब है कि इसकी चाबी ओके है। ठीक है, अगर किसी हुंडई एक्सेंट या किसी हुंडई में ये चाबी की लाइट येलो कलर की नहीं आ रही, तो इसका मतलब है आपकी गाड़ी की चाबी करेक्ट नहीं है। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट स्टेप क्लियर हो गया। अब क्या करेंगे, हम इसको अंदर से स्लब मारेंगे, उसकी बाइक की रिले पे चेक करेंगे सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही। ठीक है, आइए शॉर्ट सी वीडियो बनाते हैं और बाहर आपको दिखाते हैं। ये रिले है हमारी स्टार्टिंग की। ठीक है, इस किस्म का निशान आता है रिले में। अब हम क्या चेक करेंगे, इसके अंदर एक पॉजिटिव डायरेक्ट, एक स्विच का पॉजिटिव, एक नेगेटिव, और उसके बाद एक आउटपुट। ठीक है, ये देखिए, ये हमारा डायरेक्ट पॉजिटिव आ रहा है। ठीक है, ये उसका सल्फ का अर्थ बैक आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब सल्फ करेक्ट है। ठीक है, बाकी इसमें प्रॉब्लम है। अब हम सल्फ मार के चेक करेंगे कि इसके अंदर अर्थ और करंट हमारा मिस है। ठीक है, सल्फ क्लच दबा के सल्फ मार सल्फ। सल्फ मार। ये रिले की आवाज़ आ रही है लेकिन सल्फ नहीं मारा। चलो ठीक है, ओके। अंदर से ना अर्थ आ रही है ना करंट आ रही है। कभी भी आपके पास कोई गाड़ी आए तो उसको डायरेक्ट सल्फ मार के चेक कर लें कि उसके अंदर और तो नहीं कोई प्रॉब्लम, गाड़ी स्टार्ट हो रही है नहीं हो रही, आपका इंजन स्टॉक नहीं है। अगर आप अपना इलेक्ट्रिकल काम करते रहेंगे, बाद में इंजन स्टॉक हुआ तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हम इसको स्विच ऑन है, ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ी बहुत मिसिंग कर रही है। मिसिंग इसलिए कर रही है कि वो काफ़ी देर से खड़ी है, तो ये थोड़ी देर के लिए ऐसे ही करेगा क्योंकि पेट्रोल मेरे ख्याल में वीक है, पेट्रोल पुराना है या क्या प्रॉब्लम है। गाड़ी खड़ी है, थोड़ी देर चलेगी तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाएगी। अब हम अपना काम करेंगे। अब क्या है, स्टेप बाय स्टेप चेक करना है कि इधर से स्लब तक करंट ओके है, फ्यूज बक्स से लेकर स्लब तक ओके है, इसको पीछे से सिग्नल नहीं मिल रहे। अब इसमें अंदर से हम कंपोनेंट चेक करेंगे। अब इसमें क्या है, ये है मैनुअल गियर। इसमें जो सिस्टम है वो क्लच के साथ अटैच होता है। इसमें दो सेंसर होते हैं, एक अर्थ का, एक करंट का। ठीक है, ये जो सेंसर है ना, ये मतलब ये सेंसर जो है, ये आप पुश करते हैं तो ये करंट को सप्लाई करता है, और ये जो है ये अर्थ को सप्लाई करता है। ठीक है, अब हम इस जगह पे हम चेक करेंगे इधर करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा। क्या पता स्विच ही खराब हो, हम स्विच से पहले चेक करते हैं। ये वाइट कलर की जो वायर है, ये है सल्फ की, स्टार्टर की। ठीक है, इधर से देखिए दबाई हुए रखा है मैंने, तो ये इधर से ओके है करंट। ठीक है, अब हम चेक करेंगे सेंसर पे। ये इधर भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी करंट प्रॉपर ही पहुंच रही है। अब हम इसको बाईपास करके चेक करेंगे, क्या पता इसके अंदर प्रॉब्लम हो। जी मैंने रिले निकाला था, वो वापस लगा के अब चेक करता हूँ इसको, क्योंकि इसको बाईपास कर दिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके है, क्योंकि इसके अंदर ही सेंसर के अंदर ही प्रॉब्लम थी।
जो मैंने आपको बाईपास करते हुए दिखाया। मुझे खुद आइडिया नहीं था, मुझे लगा था वायरिंग की प्रॉब्लम होगी, लेकिन ये आपके सामने ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने स्टार्ट है गाड़ी। अब हम क्या करेंगे, इसका सेंसर चेंज करेंगे। सेंसर चेंज करने के बाद इसको बाहर निकाल के चेक करेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको आइडिया हो गया होगा कि कैसे कैसे हमने गाड़ी को चेक करना है, क्या तरीकाकार है। तो इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ जल्द हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।